I am eating an orange or I am having an orange. Which one is correct? हैविंग और ईटिंग दोनों का यूज अलग अलग होता है. फॉर एग्जाम्पल, जब आप हैविंग यूज कर रहे हो तब आप कोई मील खा रहे हो, जैसे कि आई एम हैविंग ब्रेकफास्ट, आई एम हैविंग डिनर, आई एम हैविंग लंच. और ईटिंग का यूज तब होता है जब आप कोई इंडिविजुअल फ्रूट या फिर कोई और चीज खा रहे हो, जैसे कि आई एम ईटिंग एन ऑरेंज, आई एम ईटिंग अ बनाना, आई एम ईटिंग अ ब्रेड. So this is the correct way to use having or eating. Follow for more.